पार्वती ने रामू को अकेले पाला। शहर के लालच में पड़कर रामू माँ को छोड़कर चला गया। पहले कुछ पत्र आए, फिर सब बंद हो गया। पार्वती हर रोज बेटे की राह देखती, उसकी याद में तड़पती रही। दिवाली सूनी गुजरी, हर त्योहार अधूरा। पार्वती की सांसें अब बोझिल हो चली थीं। हर आह में रामू का नाम छिपा था। उसकी कमजोर उंगलियां उस आखिरी पत्र को सहलाती रहती थीं, जिसके शब्द अब धुंधले पड़ गए थे, पर उनकी कसक आज भी ताज़ा थी। रामू की हंसी, उसकी शरारतें, उसके बचपन की हर याद पार्वती की आंखों के सामने घूमती रहती थी, और हर याद एक तीखे कांटे की तरह उसके सीने में चुभती थी। हर सुबह जब सूरज उगता, पार्वती को लगता कि शायद आज उसका बेटा आएगा, पर हर शाम मायूसी की चादर ओढ़कर गुजर जाती थी। गांव की औरतें जब अपने सफल बेटों की कहानियां सुनाती, तो पार्वती की आंखों में एक दर्दनाक चमक आ जाती थी। वो जानती थी कि उसका रामू भी सफल है, पर उस सफलता का क्या मोल जो अपनी माँ को अकेला छोड़ दे। उसका मन उस बेटे को तरसता था जो कभी उसकी गोद में सिर रखकर सोता था, जो कभी छोटी छोटी बातों के लिए उससे लिपट जाता था। धीरे धीरे पार्वती की दुनिया सिमटती चली गई। उसकी चारपाई ही उसका संसार बन गई। उसकी निगाहें दरवाजे पर टिकी रहती, जैसे किसी चमत्कार का इंतजार कर रही हूँ। उसकी याददाश्त धुंधली पड़ने लगी थी, पर रामू का चेहरा, उसकी आखिरी बेरुखी भरी बातें उसे कभी नहीं भूली। उसकी सांसें जब टूटने लगीं, तो उसके सूखे होंठों पर रामू का नाम था। उसकी कमजोर मुट्ठी में रामू का पुराना लट्टू था, जो कभी उसके साथ खेलते हुए टूट गया था। वह उस लट्टू को सीने से लगाए लेटी रही, जैसे उस टुकड़े में उसके बेटे का स्पर्श बचा हो। उसकी आंखों से बहे आखिरी आंसू उस दर्द की कहानी कह रहे थे, जो एक माँ अपने बेटे के धोखे और इंतजार में सहती है। उसकी रूह उस बेटे को पुकारती रह गई, जो कभी नहीं लौटा।